दोस्तों ये पेयर है वाइट बुल स्प्लिट इनो का, जो कि हमने लखनऊ भेजा है अलीगढ़ से। और आप ये देखें ये एसी बस है, तो बहुत ही ज़्यादा सेफली हमने बर्ड रखा है और पैकिंग भी देखें कितनी अच्छी करी है हमने। तो ये बर्ड बहुत ही आसानी से पहुंच जाएगा मॉर्निंग में, तो रात का टाइम है हमने बर्ड रख दिया। अब दोस्तों देखने वाली बात यह है कि इसका जो पार्ट 2 आएगा उसका आपको वेट करना है कि सेफली उन्होंने कैसे रिसीव करा है। इसके साथ साथ दोस्तों मैं आपको ये बोलना चाहूँगा, अगर आपको भी बर्ड चाहिए तो आप हमसे मंगवा सकते हैं, हम बहुत ही सेफली डिलीवर करवाते हैं।